अस्सलामुअलैकुम गाइस, आज मैं आई हूँ अपनी शर्ट पे। आज मैं आपको अपनी शर्ट चलो चलो चलेगा ही। अब मैं आपको दिखाता हूँ जिन्हें ठीक है गाइस, चलिए मैं आपको अपना ऊपर गाइस मैं अपने ऊपर वाले पोर्शन में आ चुका हूँ। आज मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए मैं आपको ऊपर वाली मैं अब अपनी छत अब मैं छत पे आ गई हूँ। अब मैं आपको वो ऊपर से नीचे का पोर्शन, चलिए अब मैं आपको नीचे का व्यू दिखाता हूँ। वो देखिए गाइस, आज का व्लॉग मैं एंड करता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।